श्रीराम मु सुब्रत आर्य आज नुआ विषय आप बहुत बहुत स्वागत कर। तो आज विषय हूँ आम किपर भाव में कफ को आम क्यूर कर कफरू थंडारू कफ हो जाए इस्नोफिलिया हो इत्यादि रोग कफ जनित जहाँ रोग अच्छे किपर भाव में आम निराकरण कर। तो ये वीडियो टी लास्ट पर्यंत देखूँ आपण मैंने कफ विषय में बहुत ज्ञान पाइपर। तो चलतु आरंभ करवा। तो कफ हेबार कारण हो लिंक रे सही वीडियो दे देछि जोटा बातपित्त कफ सम परिमाण रहइबो से वीडियो को देखि नियंतु। तो कफ हेउचे थंडार अधिक पढ़िबा द्वारा हमको कफ होइता। कफ फल रे हमर गला खराब होई जीवो, गला बसी जीवो, नाक चुटी होई जीवो, आखिरु पानी बहिबो, ज्वर होई जीवो इत्यादि कफ थंडा जनित रोग को किपरि भाबरे आमे भलो करि पारिबा। तो थंडा हेबार कारण थंडार प्रेशर पड़वा द्वारा थंडा होता है। से थंडा को काटिबा आमको गरम जिनिसर प्रभाव को डालिबा को पड़िबो। से गरम जिनिस खाद्य खाइबा को पड़िबो। गरम अर्थ क्योंटा खाइबे गुड़ खाइबा द्वारा कफ ठीक होइथाय, अदा खाइबा द्वारा कफ ठीक होइथाय, सुंठी खाइबा द्वारा कफ ठीक होइथाय इत्यादि बहुत जिनिस मान अछि ताहा खाइबा द्वारा कफ ठीक होइथाय। और ठंडा मध्ये होइथाय तुलसी काढ़ा पियंतु, तुलसी पत्र 20 टी नियंतु ओ 1 गिलास पानी नियंतु 1/4 मटी गले ताहाको पियंतु। ज्वर ठंडा इस्नोफिलिया ठीक हेबो ओ ठंडा छाड़िबो। कोन अदा खांतु, गुड़ खांतु, तापरे कोन सुंठी खांतु। यह खाइबा द्वारा ठंडा जनित कफ रोग ठीक हेबो। तो आपण माने ए वीडियो को देखि चंती और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करंतु। और एपरी सब विषय रे रोग कैंसर सुगर ब्लड प्रेशर इत्यादि रोगर निराकरण यही चैनल रे पाई पारिबे। तो आपण माने ए वीडियो को लास्ट पर्यंत देखिथिबारु आपण मानको बहुत बहुत धन्यवाद।